अमेरिका में बर्फीले तूफान का कहर जारी है। अब तक 60 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है। स्थिति बिगड़ने के बाद राष्ट्रपति जो बाइडेन ने न्यूयॉर्क में इमरजेंसी की घोषणा की है। बर्फीले तूफान के कारण कई फ्लाइट्स को भी रद्द कर दिया गया है, जबकि कई इलाकों में ड्राइविंग पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ इलाकों में बर्फ की मोटी चादर के बीच कारों में लोगों की लाशें भी मिल रही हैं। मौसम विभाग के विशेषज्ञों की माने तो ये बर्फीला तूफान आर्कटिक डीप फ्रीज की वजह से आया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अमेरिका के विभिन्न हिस्सों में कुल 62 लोगों के मारे जाने की सूचना मिली है, जिसमें बफेलो इलाका सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ है। यहाँ 43 इंच बर्फबारी हुई है, जिससे लोगों का जनजीवन पूरी तरह से प्रभावित हुआ है। मध्य फ्लोरिडा में भी तापमान 27 डिग्री कम हो गया है। बफेलो में कारों, घरों और स्नोबैंक में लोग मृत पाए गए हैं। कहा जा रहा है कि बर्फ हटाने के दौरान कुछ लोगों की मौत हो गई, जबकि कुछ अन्य की मौत तब हुई जब आपातकालीन कर्मचारी समय पर चिकित्सा संकट का जवाब नहीं दे सके। बर्फ के साफ होने या पिघलने के कारण और शव मिलने की उम्मीद है। कहा जा रहा है कि बर्फीले तूफान की वजह से कुछ लोग कई दिनों से कार में फंसे रहे, जिससे उनकी मौत हो गई। वहीं कई शहरों में एयरपोर्ट को भी बंद कर दिया गया है। कई फ्लाइट्स कैंसिल कर दी गई हैं। मंगलवार की देर रात 4000 से अधिक घरों और व्यवसायों में अभी तक बिजली नहीं थी। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की तमाम ऐसी ही खबरों को देखने के लिए देखते रहिए पंजाब केसरी.com।